हेलो गाइस, दिस इज़ जी के व्लॉग एंड मैंने मोटूल का 7100 मंगाया था। उसके साथ मैं इस बार लिक्विड मोली का शूटर डालने वाला था, तो इसलिए मैंने लिक्विड मोली का शूटर ऑर्डर किया था। अभी मेरे को रिसीव हुआ है। चलो इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। एकदम छोटी सी इसमें है पैकिंग में। 20 ml की है। सारे इंजन ऑयल के साथ आपको मिक्स करना होता है इसको। ये है लिक्विड मोली का शूटर और ये आपकी इंजन ऑयल को बहुत ही ज़्यादा कम कर देता है। इसके लिए मैंने मंगवाया। मेड इन जर्मनी, इंपोर्टेड आइटम है। आ, ये मतलब इंडिया में ऐसे मतलब बनती नहीं, जर्मनी से इंपोर्ट होकर ही मिलता है आपको। और बस ये EML का पैकेजिंग होती है। ये आपको पूरी की पूरी अपने इंजन ऑयल जहाँ पे डलता है उसके साथ इसको डाल देते हैं जब इंजन ऑयल चेंज करते हैं। तो इससे बहुत ज़्यादा नॉकिंग का इफ़ेक्ट पड़ता है। अब ये मेरे को पता नहीं है कि मेरे में होगा कि नहीं। ठीक, चलिए फिर उसके बाद जब मैं इसको चेंज करूँगा तो आपको उसके लिए भी वीडियो बनाई जाएगी और देखते हैं इसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। और गाइस, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय वीडियोस एज़ मैंने अभी न्यू ही चैनल स्टार्ट किया है। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।